सुप्रभात मान्यवर, मैं डॉक्टर ए नीरज अपने चैनल बाबा होम्यो निलय में आप सभी का यथोचित अभिवादन करते हैं। साथियों, हमें है आपकी सेहत की चिंता, इसलिए लेकर आते हैं ऐसी वीडियो जिसमें होती है आप सभी के रोगों के समाधान से संबंधित कुछ मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन के विषय में जानकारियाँ। साथियों, आज हम जानेंगे स्नोरिंग की समस्या के विषय में। जो खराटे के जो प्रॉब्लम हैं, इसके होने के कारण और इसकी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जिसके प्रयोग से इस समस्या को हमेशा के लिए ठीक किया जा सके। साथियों, जब कोई नींद के दौरान सांसें लेता और छोड़ता है तो गर्दन के सब टिश्यू में एक तरह का कंपन यानी कि वाइब्रेशन होता है। ऐसा होने पर खराटे की आवाज़ आती है। सभी लोगों में ऐसी ही प्रक्रिया होती है, लेकिन कुछ लोगों में इतनी तेज़ आवाज़ आती है कि खराटे साफ तौर पर सुनी जा सकते हैं। खराटे आने के कई कारण होते हैं, जैसे अल्कोहल लेने की आदत, किसी तरह की एलर्जी, मोटापा, अधिक वजन का होना। अगर आप मोटे हैं तो यह समस्या हो सकती है। साइनस की प्रॉब्लम, अगर नाक में कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है तो भी खराटे की समस्या हो सकती है। या मुंह की आंतरिक संरचना में किसी तरह का गड़बड़ी का होना। ऐसी स्थिति में सांस जाने वाली रास्ता यानी एयरवे ब्लॉक होने लगती है और एक वाइब्रेशन पैदा होती है। नतीजा खराटे की आवाज़ आने लगती है। साथियों, यह समस्या आनुवांशिक भी देखने को मिलती है। जब किसी के माता पिता में यह समस्या रही हो तो बच्चों में भी यह समस्या देखने को मिलती है। साथियों, खराटे को रोकने के लिए पहले कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। उसके बाद मेडिसिन का अगर आप प्रयोग करते हैं तो निश्चित तौर पर यह खराटे की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। सबसे पहले है खराटा रोकने के लिए स्नोरिंग के जो प्रॉब्लम है उसको ठीक करने के लिए अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो इससे आप दूरी बनाएं। शराब पीना बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि जब आप अल्कोहल लेते हैं तब मांसपेशियाँ इतनी रिलैक्स हो जाती है कि एयरवेज जो होती है वह सिकुड़ जाती है। नतीजा खराटे आने लगती है। इसलिए इससे दूरी बनाकर रखें, शराब पीना बंद कर दें। साथ ही अगर आप मोटे हैं तो आप वज़न को कंट्रोल करें और अपने नाक को साफ रखें। साथियों, आइए जानते हैं इसकी कुछ मुख्य होम्योपैथिक मेडिसिन के विषय में। साथियों, इसकी सबसे अच्छी और पहली मेडिसिन है ओपियम। ओपियम 200 पाउंड में 2 बूंद सुबह शाम करके अगर हम लेते हैं तो यह समस्या जल्द ही ठीक हो जाती है। जब ओपियम की जो लक्षण हैं उसे मैं आपको बता दूं। गहरी नींद में तेज़ आवाज़ के साथ जब खराटे आती हो, साथ में रोगी को कब्ज की शिकायत रही हो या कब्ज की शिकायत है, तो ओपियम बहुत ही अच्छी दवा है इस स्नोरिंग प्रॉब्लम के लिए। इसकी 2 बूंद दवा सुबह और 2 बूंद शाम को आप डायरेक्टली टंग पर ले सकते हैं। साथियों, इसकी दूसरी दवा है हिपोजिनम 30 पावर में। इसकी जो सिम्टम्स है, इसमें गहरी नींद में पेशेंट का मुंह खुली हुई अवस्था में रहती है और तेज़ आवाज़ के साथ खराटे आती है, तो हिपोजिनम इसकी बहुत ही अच्छी दवा है। हिपोजिनम 30 पावर में 2 बूंद 3 बार करके अगर आप लेते हैं तो यह समस्या ठीक हो जाती है। ये सारी दवाइयाँ किसी भी मेडिकल शॉप पर, होम्योपैथिक मेडिकल शॉप पर आप जाकर ले सकते हैं। 30 ml का पैक आप ख़रीद लीजिए और उसे आप खा सकते हैं। साथियों, इसकी तीसरी दवा है लेमना माइनर। अगर नाक में साइनस की प्रॉब्लम हो तो इस दवा का लेमना माइनर 30 पावर 2 बूंद 3 बार करके आप ले सकते हैं। साथियों, अगर यह समस्या बच्चों में आ रही है खराटे की, जो बहुत कम है लेकिन कुछ बच्चों में देखने को मिलती है,
तो साथियों इसकी सबसे अच्छी दवा है चाइना। चाइना 30 पाउंड में 1 से 2 बूंद दवा 3 बार करके अगर देते हैं बच्चों को तो यह समस्या ठीक हो जाती है। साथियों ये जो दवाएं मैंने आपको बताई हैं इसका प्रयोग करके आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन एक मैं आपको पेटेंट दवा जो एलेंस कंपनी बनाती है उसके विषय में बताता हूँ। साथियों यह बहुत ही अच्छी दवा है, इसका प्रयोग अगर आप करते हैं तो यह समस्या ठीक करने में बहुत सहायक होगी। साथियों इस दवा का नाम है एस्नोरिड ड्रॉप्स। ये एस्नोरिड ड्रॉप्स एलेंस कंपनी बनाती है। इसका प्राइस की बात करें तो लगभग 30 ml का 170-75 के आसपास होगी। साथियों इस दवा को अगर आप लेना चाहते हैं तो इसकी खाने का जो तरीका है मैं आपको बता दूं। ये एस्नोरिड जो ड्रॉप है इसको 15 से 20 बूंद दवा सोने से 1 घंटा पूर्व 1/4 कप ठंडे पानी में गिराकर आपको पीनी है। फिर जब आप सोने जाए, जब बिस्तर पर आप सोने जा रहे हैं उस टाइम में भी आप 15-20 बूंद दवा 1/4 ठंडे पानी में गिराकर इस दवा को ले। साथियों कुछ दिन तक अगर दवा कर लेते हैं तो खराटे के जो प्रॉब्लम हैं यह बिल्कुल ठीक हो जाती है। ऐसे मैंने बहुत सारे पेशेंट को ये जो दवा मैं आपको बताया हूँ दिया हूँ खाने के लिए और इसका नतीजा बहुत ही अच्छा आया है। इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छी आई है। तो साथियों आप इन दवाओं को प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप कोई होम्योपैथिक दवा लें तो नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर को सर्च कर लें, उनसे मिलें और परामर्श लेकर ही कोई भी दवा लें, क्योंकि और बहुत सारी सिम्टम्स होती है। सिम्टम्स के आधार पर और सारी दवाइयाँ होम्योपैथ में होती हैं जिसके डॉक्टर अपने से समझकर आपको देंगे, इसलिए डॉक्टर का परामर्श आवश्यक होती है। थैंक यू।